यो गाइस, मैं वापस आ चुका हूँ एग्जाम्स के बाद एकदम आराम से फ्रीली माइंड होके, और आपके लिए एक स्पेशल ब्लॉग लेके आया हूँ, वो भी बहुत एंजॉयमेंट के साथ। मेरा अभी रिसेंटली मेरा बर्थडे था, तो हम लोग घूमने गए थे फैमिली के साथ। वहाँ मुझे अचानक से मेरे फैमिली के पास से एक बहुत बड़ा वाला, बहुत अच्छा वाला एक सरप्राइज मिला है। वही आज मैं आपको दिखाऊंगा, उसकी अनबॉक्सिंग भी करेंगे आज हम। ये मेरा फर्स्ट अनबॉक्सिंग वीडियो है, तो थोड़ी अगर गलती हो जाए तो माफ़ कर देना। और मुझे अगर आपके कुछ सजेशन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में दे देना। तो चलो शुरू करते हैं अपनी अनबॉक्सिंग। सो यो गाइस, और मैं इसी के बारे में बात कर रहा था आपसे। ये है मेरा स्पेशल बर्थडे गिफ्ट, रिंग लाइट और ट्राइपॉड। तो आओ हम इसे खोलते हैं। पहले हम रिंग लाइट से स्टार्ट करेंगे। ये डिजिटेक की है, जो कि एक बहुत अच्छा ब्रांड माना जाता है रिंग लाइट के लिए। इसके अंदर देखिए आपको एक ऐसी बहुत अच्छी रिंग लाइट के लिए थैली मिलेगी, बैग, और इसमें भी स्पंज लगाया हुआ है कि रिंग लाइट सेफ रहे। और अच्छे क्वालिटी के बैग है, अंदर से भी प्लास्टिक कोटेड है, अंदर स्पंज भी है उसके। इसके अंदर ये है हमारी रिंग लाइट। देखिए ये इधर भी हमें ब्रांडिंग मिलेगी डिजिटेक की। ये देखिए यहाँ पर भी ब्रांडिंग है। और ये रिंग लाइट साइज में बहुत बड़ी है, आप देख सकते हैं। मेरा मुंह भी इसके सामने छोटा है। मेरा मुंह मतलब आराम से अंदर घुस के बाहर आ सकता है। ये बहुत अच्छी चीज है। हम इसे फिलहाल रखते हैं साइड में। मैं आपको इसे ऑन करके भी दिखाऊंगा, और सब कैसे चालू करना है, क्या क्या है वो भी दिखाऊंगा। ये है उसकी पावर केबल। पावर केबल भी थोड़ी अच्छी दी है, 2 मीटर जितनी। तो अच्छा है कि अगर आपका स्विच बोर्ड ज़्यादा दूर है तो भी आप उसे अच्छे से लगा सकते हो, आपको जहाँ चाहिए वहाँ। बस इसमें तो इतना ही था, पर ये बैग अच्छी है। अब हम अपना ट्राइपॉड खोलेंगे। ये साइज में बहुत बड़ा है और वज़न ठीक ठाक है, मतलब साइज के हिसाब से वज़न बराबर है। तो ये देखिए हमारा बहुत अच्छा ट्राइपॉड। ये है कैमरॉन कंपनी का, जो कि ट्राइपॉड्स के लिए बहुत अच्छी कंपनी मानी जाती है। आपने भी बहुत सुना होगा, अगर नहीं सुना है तो नेट पे भी आप जाके चेक कर सकते हो। इसके ट्राइपॉड बहुत महंगे आते हैं, पर एक बार ले लीजिए वो बहुत चलते हैं। ये इतना सा नहीं है, ये बहुत बड़ा होगा। वो भी मैं आपको खोल के दिखाऊंगा बाद में। अभी तो फिलहाल बस ये ऐसे ही दिखा देता हूँ। ये देखिए ये हमारा ट्राइपॉड है। तो अब हम इसे भी साइड में रखते हैं, और आपको हम अभी ऑन करके दिखाएंगे रिंग लाइट। तो ये देखिए अब हम इसे ओपन करते हैं। ये यहाँ पर सेफ्टी लॉक दिए गए, ये फर्स्ट सेफ्टी लॉक। फर्स्ट से ही देखिए कितना बड़ा हो चुका है, और ये यहाँ से लॉक कर दीजिए तो ये सेफ रहेगा। ये सेकंड, और थर्ड ओपन करेंगे तो और बहुत बड़ा होता है, इसलिए वो मैं आपको एक स्पेशल अलग वीडियो में दिखाऊंगा। तो ये देखिए ये हमने पूरा ओपन कर लिया है, और मैं देखिए इसके सामने कितू सा हूँ। ये मेरे हाइट से भी बड़ा है, मतलब मैं इससे ऐसा महसूस करता हूँ जैसे कि ये बहुत ऊंचा है। आप इसे फोटोग्राफी के लिए भी यूज कर सकते हैं, आप इसे स्टूडियो वीडियो में भी लगा सकते हैं।
ये बहुत बड़ा है और अच्छी चीज़ है। तो अभी हम रिंग लाइट इस पे लगाएंगे। उसके पहले यहाँ देखिए ये पावर बटन है ऑन ऑफ के लिए। यहाँ पर ये जो अपने को केबल दी गई थी वो लगाने के लिए पावर केबल। ये एसी और डीसी, यहाँ पर आप बैटरी लगा के इसे चार्जेबल तौर पे भी यूज़ कर सकते हैं। ये एक बहुत अच्छा फ़ायदा है। इसकी बैटरी आपको आराम से मिल जाएंगी 4-5 हज़ार में। यहाँ पर ये देखिए ये एक बटन है और ये एक बटन है, टेम्परेचर के लिए। इससे आप गोल्डन, ब्राइट, वाइट वैसी लाइट कर सकते हैं और इससे ब्राइटनेस बढ़ती है, कम ज़्यादा होती है। ये मोबाइल का स्टैंड। तो चलिए हम इसे अभी फिक्स करते हैं। यहाँ पे ये जो दिया हुआ है इसे आपको ऐसे लूज करना है और इसमें ऐसे लगा लेना है और ये वापस टाइट कर देना। आप अपने हाइट के हिसाब से इसे रखिए। अभी मेरे हाइट के हिसाब से ये बराबर है, मेरा फेस इसके एकदम इधर आना चाहिए, वो हिसाब से आपको लगाना है। सो गाइस अब हम इसे करते हैं चालू। तो ये है ऑफ। अब हम इस वाले बटन से इसे ऑन करेंगे। एकदम लो है। जैसे जैसे हम इस बटन को घुमाएंगे ये वैसे वैसे और ब्राइट होती जाएगी और ये इसकी फुल ब्राइटनेस है। आप मेरे आंखों में देखिए, आपको एक रिंग दिखेगी और ये बहुत ब्राइट है। आप इतनी ब्राइट मत रखिएगा, नॉर्मली वीडियोस बनाते वक्त आप इसे मीडियम रखिएगा। हाँ, ज़्यादा से ज़्यादा इतनी रखिए, नहीं तो आपकी आंखें जल्दी खराब हो सकती है। और अब हम इसे करेंगे गोल्डन। देखिए ये पूरी तरह से गोल्डन हो चुका है। इसमें भी बहुत ब्राइट होती है लाइट, मेरी आंखें भी देख नहीं पाओगे आप, ऐसा हो जाता है। इसे भी आप इतना ही रखिए ज़्यादा से ज़्यादा। आप इस रिंग लाइट को घुमा भी सकते हो। ये देखिए ये पूरी इस तरह से घूमती है, आगे पीछे हर जगह जाती है। तो अगर आपको अभी जैसे नया निकला है कैंडी शॉप वैसे टाइप के वीडियोस बनाने हो तो इसके लिए आप ये लूज करके ऐसे कर सकते हो। और गाइस इसे बस जितना टाइम आप यूज कर रहे हो उतना टाइम ही ऑन रखिए, बाकी के टाइम इसे ऑफ कर दीजिए, क्योंकि ये एक बहुत ही सेंसिटिव प्रोडक्ट है। इसकी आपको बहुत केयर करनी पड़ेगी, स्पेशली रिंग की, क्योंकि इसे आप कैसे भी नहीं डाल के रख सकते। आपको अच्छे से इसे पैक करके ही लेके जाना है अगर आप किधर लेके भी जा रहे हो, नहीं तो ये फटाक से अगर आप किसी का ऐसे धक्का लगा तो ये थोड़ी डैमेज हो सकती है, उसका आप ध्यान रखिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। अगले व्लॉग में हम फिर मिलेंगे एक अच्छे कंटेंट के साथ। तब तक मुझे आपका सपोर्ट बहुत इम्पोर्टेंट है। आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने दोस्तों के साथ बहुत ज़्यादा तौर पर शेयर कीजिए, जिससे कि मुझे एक नई मोटिवेशन मिलेगी कि मैं और अच्छे अच्छे व्लॉग्स, वीडियोस, एडिटिंग ट्यूटोरियल्स जो कि मैं अभी चालू करने वाला हूँ वो भी और अच्छे अच्छे ट्रेंडिंग तरह के डाल सकूँ। बाय बाय, टेक केयर।